तो दोस्तों अभी मैंने इस गियर बॉक्स को ओपन किया है और इसमें प्रॉब्लम क्या था, चलिए आपको बताते हैं कि इसमें प्रॉब्लम क्या था। तो इसमें प्रॉब्लम क्या था, देख सकते हैं ये जो मोटर हमने खोला है, ये मोटर जो है पूरा आवाज़ करती थी। ठीक है, ये देखिए इसका जो बेरिंग है वो हच हो चुका है। ये देखिए सॉफ्ता आपको दिखाई देता होगा, ये सॉफ्ता देखिए हच जैसा है। ठीक है, तो जब हमने इसको चलाया तो ये पूरा आवाज़ साउंड निकाल रही थी। ठीक है, तो इसको अभी हम क्या करेंगे, इसका मोटर का सॉफ्ता और इस बेरिंग को चेंज कर देंगे। ठीक है दोस्तों, और इसके बाद हमने इस गियर को ओपन कर लिया है। ठीक है, और इसको देखिए आपको घुरा के दिखाते हैं कितना आवाज़ है इसमें। ये देखिए जब मैं इसको घुमाता हूँ तो इसमें बहुत आवाज़ आता है। ठीक है दोस्तों, पूरा आवाज़ आता है। जब हम इसमें 2-4 पैसेंजर लेके चलते हैं तो पूरा ये आवाज़ करती है। ठीक है, तो हम अभी क्या करेंगे, इस पेनियन को बदलेंगे, डबल गियर को भी बदल देंगे और फिर